हेलो गाइस यार, आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल में। और भाई फाइनली अपना टाउन हॉल लेवल 3 पे हो चुका है। और भाई ये अभी रेट पड़ी है यार, क्या है 15 माइनस कर दी बे। अरे यार ये 6 लेवल के भाई कितने बड़े बड़े आ रहे हैं यार, मतलब अपन तो कुछ लगता ही नहीं। और देखो भाई लेवल 3 का टाउन हॉल हो चुका है, मैंने इसे हाथ भी नहीं लगाया। स्टोरेज अपने आप 16 हज़ार की हो चुकी है, क्योंकि भाई इसमें देखो, इसमें वो अपनी 10 हज़ार की कैपेसिटी आ जाती है, पहले 2 हज़ार की थी शायद। और ये भी कलेक्ट कर लेते हैं। ओ भाई सब कुछ फुल इससे, हाँ भाई लगभग फुल है सब कुछ। सबसे पहले मैं ये बनाऊँ कि ये बताओ आप, और मैंने ये बना लिया तो भाई फिर तो मज़े आ जाएंगे अपने, अपन क्लेन चूज़ कर पाएंगे। एक काम करता हूँ। और भाई एक और बात कि अपन अभी ये जितने भी ये है ना, जैसे कि ये है डिफेंस वाली जितनी भी चीज़ें, सारे के सारे ये केनन आर्चर टावर और ये वॉल्स डिफेंस, अपन बिल्कुल भी ज़रा सा भी नहीं बढ़ाने वाले, कुछ भी नहीं करने वाले, मतलब उन्हें हाथ तक नहीं लगाएंगे। बस अपन आर्मी के जो काम है, जैसे कि ये सारे रिसोर्स है ना, ये रख लेंगे। ट्रैप्स और डिफेंस इनमें जाना ही नहीं है, आर्मी में जाना है और रिसोर्स में बस। तो अपन आर्मी में एक और लगा लेते हैं। 4 मिनट लग रहे हैं, अपनी कैपेसिटी और 10 बढ़ जाएंगी, 10 और अपन ट्रूप्स ले आ पाएंगे। और लेकिन अपन जब तक भाई मैं चाहता हूँ कर लेता हूँ। 1 2 3 गो। ओ भाई बन चुका है। ओ भाई एम्पायर बिल्डर, ट्रेशरी भी होती है भाई इसमें, देखो 4 लाख की कैपेसिटी। और क्या मिला है अपन को, एम्पायर बिल्डर भाई। जेम्स देखो 340। अब एक और काम कर देता हूँ, क्लेन चूज कर लेता हूँ मैंने बुक मार्क में रख रखा था एक, लेकिन यार मैं इसे ज्वाइन नहीं कर सकता हूँ, ट्रॉफीज कम है मेरी, यही प्रॉब्लम है। और सर्च क्लेन में भाई क्लेन मिल जाए कोई सा भी अच्छा सा, ट्रूप से डोनेट करे जिसमें बंदे। देखो भाई इसमें आ गए। अब इधर क्लिक करना है, ये जो मैसेज है आई अंडरस्टैंड। और भाई अरे यहाँ तो भिखारी वैसे ही हैं। अरे यार अपने टाइप के ही हैं ये भी। अरे ढंग का क्लेन चाहिए यार थोड़ा। अरे यार क्लेन ढंग का दे दो यार। चाइनीज़ क्लेन मत लेना, क्योंकि वो सालों रात में जगह रहते हैं। इंडियन इमोर्टल एम्पायर। अरे यार क्या है, हाँ ज्वाइन करूँ क्या? ये एक ही इसने डोनेट किए हैं सबसे ज़्यादा। आई अंडरस्टैंड। ओ भाई 2 ऑनलाइन है, सही है मैं मांग लेता हूँ। देखो आपको कैसे मांगना है, आप जैसे ही मतलब कि मैसेज पे क्लिक करोगे ना, तो ये नीचे और ग्रीन कलर का दिख रहा हो लेफ्ट हैंड साइड में, इसे क्लिक करके सेंड दबा देना है, तो अपनी रिक्वेस्ट चल जाएगी। ये देखो 10 की कैपेसिटी है, दिख रहा होगा 0/10। तो और कोई भी अपन को डोनेट करेगा तो अपन को ऐसे लिखा जाएगा या ऊपर ऐसा। और भाई इनका वार चल रहा है, देखो क्लेन वार, ये एनिमी है, अटैक चल रहा है भाई। क्या क्या बोल रही है बे? हाँ प्रिपरेशन डे, ठीक है मैं समझ गया हूँ। प्रिपरेशन डे, यू आर नॉट पार्टिसिपेटेड आस्क का क्लेन। अरे अपन है ही नहीं, डोनेट करूँ क्या? अरे 35 है भैया, नहीं करना। अरे यार अपन को कोई कुछ दे नहीं रहा है, 3 ऑनलाइन है भाई यार, कोई तो दे दो कुछ, मतलब कुछ दे ही नहीं रहा भाई कोई बंदे, क्या है ये? और क्लेन सर्च कर लेता हूँ मैं अब तक। भाई ये है, ये वाला क्लेन लगता है भाई, इसे बुक मार्क करके रखो। ये सब प्लस दबा देते हैं ना, ऐसा प्लस तो आ जाता है वो। और देखता हूँ यार मैं, क्लेन नहीं मिल रहा है। अरे 10 लेवल का भाई, लेवल ये जो लेफ्ट हैंड साइड में लेफ्ट में दिख रहा है 10 लेवल का, इसे बुक मार्क कर लेता हूँ भाई। हज़ारों में दे रहा है बंदे, इसमें बुक मार्क कर लिया भाई, सारी प्रो हैं। हाँ वाह यार भाई, 10 रिसीव करे इसने, रिसीव तो अच्छे किए। अरे यार साला कोई डोनेट नहीं कर रहा है भाई यार, क्या प्रॉब्लम है इनकी? एक काम करते हैं, अपना ये बनने वाला है, अपनी आर्मी क्या है? अरे यार ये तो भाई क्या तो आर्मी, मैं इसे अपग्रेड मारूं क्या? 10 हज़ार तो लग ही रहा है, लेकिन 2 घंटे लगेंगे यार।
रिसोर्स बना लेता हूँ मैं जब तक। रिसोर्स आजा। इससे इधर रखता हूँ अभी के लिए। थोड़ा सा उधर जा, नहीं यार उधर, हाँ अब सही है, ताकि बंदे ढंग से कर ना पाए अटैक। और स्टोरेज और आ जाएगी भाई, अपनी स्टोरेज भी आ गई। एक एलेक्सा स्टोरेज इधर है तो एक को उधर रख देता हूँ। स्टोरेज अंदर रखनी चाहिए वैसे मेरे को। ये आ गई एक और स्टोरेज लेवल 1। अब कितनी है मैक्स? 17। ये 16 ही अभी भी। एक और इसका भी स्टोरेज लगा ही लेता हूँ। ये भी फिर हो जाएगा 17,500 हो जाएगा। ये भी 17,500 रुपये इसमें ही कर पाएंगे। और अपनी ट्रॉफीज भाई 500 के ऊपर है। बन गया। कितने हो गए? 17,500 देख लो। और क्या करें? इससे किधर लगाऊं यार? ये आर्चर टावर की में है, इसमें नहीं है, इसमें भी नहीं है। प्रोटेक्ट करना पड़ेगा इसे। तू अंदर चल जा, तू बाहर रहे। सही है बस। और क्या काम हो गया अपना। और भी रिसोर्स और क्या, ये ला लेता हूँ। हाँ ये वाली जगह एक नंबर है। और 10 सेकंड भाई। 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1। हाँ बन गया भाई। और ट्रूप्स आ गए, देख लो क्या बोला था मैंने। अभी भी कम पड़ गए भाई ट्रूप्स, कसम से यार। और अपन ने अब गोबलिन ट्रेन कर सकते हैं। वैसे मैं सोच रहा हूँ कि अपन इनमें से, ये इसका नाम क्या है, विच 12 क्या हाउसिंग स्पेस, अपनी तो भाई 10 की अभी। अरे क्या करें यार, ट्रेन मारता हूँ मैं सारे के साथ। और भाई अपग्रेड मारे तो वॉल ब्रेकर खुल रहा है अपना। जो ये वॉल रहती है ना, मतलब कि ये वॉल्स, ये आप एक को छोड़ोगे तो भाई वो फोड़ ही आएगा वॉल। और भाई कहाँ पे अटके अब? ओ लेवल 2 की आर्चरी। अरे यार ये देखो आर्चर आ रही। अरे क्या है बे फालतू का। अरे इससे अच्छा तो कुछ, अरे मतलब कि देखो भाई अपनी आर्मी में ये आ गया एक लेन का असल, जो नीचे नीचे दिख रहा होगा, फालतू की चीज़। अरे ये नहीं करूँगा यार ट्रेन। हाँ कर देता हूँ। ये इधर 5 रखेंगे इस बार, 10 ये, 3 ये, बाकी के 12 है। ठीक है इतनी तो यार, यही तो आर्मी रखें अपन अभी के लिए तो यही आर्मी रखेंगे। इसे अपग्रेड पे लगाना है मेरे को। 1 घंटा लगे तो लगने दो भाई। 10 की कैपेसिटी और बढ़ जाएगी अपनी। एक बिल्डर अपना फ्री है। और भाई बहुत सारे काम करने, केनन करनी है अपग्रेड, वॉल बॉम्ब, एलेक्जार स्टोरेज कर लेंगे, आर्मी कैम्प करना है बस। आर्मी कैम्प करेंगे 10,000 लगेंगे। ठीक है तो मैं सोच रहा हूँ कि एक आध अटैक करके आएंगे अपन, लेकिन कोई दे नहीं रहा यार कुछ भी क्लैन का असल में। भाई इतना बेकार तो मत बनो यार। लिख देते हैं डोनेट एनी, भले ही कितनी लेवल की चीज़ मिल जाए यार अपन को, लेकिन मिल तो जानी चाहिए। और देखो ये 25,000 भाई लेबोरेटरी, बहुत ही तगड़ी चीज़ यार। मैं क्या बताऊँ, फिर 25,000 की कैपेसिटी नहीं है, लेकिन बताता हूँ इससे आप अपने वो ट्रूप्स के लेवल बढ़ा सकते हो भाई। बहुत ही तगड़ी चीज़ है। और ये मिलेंगे अपन यार क्लैन वार में पार्टिसिपेट करेंगे तो अपन को कोई लेगा नहीं पहली बात तो अभी। हाँ 22 से 8,000 मिल रहे हैं यार। अरे यार मैं एक भी अटैक पेन चलाऊँ मैं सोच रहा हूँ। अब ये मांग रहा है एक और, मैं दूँ कैसे? दूँ क्या? अरे नहीं यार अपनी आर्मी वेस्ट होगी। अब ये चलते हैं भाई 75। ओहो कितने तगड़े आएंगे बे। देखो ये ऐसा आ गया। अब ये अलग टाइप का, एक तो आर्चर है भाई उसमें, और कितने तगड़े बेस है बे। हद हो गई आज तो। कैपेसिटी नहीं है उतने तो रुपए मिल रहा। इधर मैं फोड़ दूंगा इन्हें आर्चर ये, लेकिन ये मोर्टार दिक्कत कर सकता है बहुत। वॉल ब्रेकर का करना चाहिए था यार मेरे को अनलॉक, अभी नहीं करूँगा। अरे यार क्या है भाई। वैसे एक बात बहुत अच्छी है, अपनी सब कुछ अनलॉक हो चुका है। अरे यार लूट मिल जाए बे। अरे क्या इंसान है बे, इतना सिंपल कर रखा इसने। आप पागल बंदा है बे। सबसे पहले तो मोर्टार उड़ा दूंगा मैं, इधर आर्चर्स वगैरह छोड़ दूंगा। सोच रहा हूँ कर देता हूँ अटैक, देखेंगे जो होगा।
इधर छोड़ दो दो आर्चर्स वगैरह, इधर आर्चर इधर। अबे मोटर तेरी तो, अरे गई यार, आर्चर गई, हट। 5 इधर, 3 इधर लग जाओ, सही है, बच गए लगता है। अरे यार आर्चर के ऊपर जाओ यार, आर्चर के ऊपर, आर्चर के ऊपर। देखो भाई गोबलिन की पावर, गोबलिन की पावर देखो, गोल्ड स्टोरेज की लगा दी उनने भाई। ओह वॉल्यूम कम करनी पड़ेगी यार, मैं ज़्यादा ही तेज चिल्ला रहा हूँ घर में। वॉल्यूम इसकी ज़्यादा रहती है ना, फोड़ रहा है सब के सब। आपको सुनाई नहीं देती होगी वैसे आवाज़। भाई 25 ट्रॉफीज़ मिलेंगी, इधर उधर तो नहीं है ना कुछ। ये मैंने छोड़ के क्या करा बे यार, क्या है। एक आर्चर तो थी नहीं उसमें, और सारी आर्चर मर गई बे मेरी। मैंने 5 छोड़ी थी यहाँ पे, एक ही बची है। भाई देखो गोबलिन आए, हाय गोबलिन की तो भाई पावर ही गजब की है। एलेक्जार कलेक्टर नहीं फूट रहा इतनों से, क्या अबे वो इकलौते ही कर रहा उधर काम। मैं लूट तो ठीक ठाक मिल गई है, करो करो मारो। अभी शुरू में भाई एक ही काम है अपन को, ट्रॉफीज तो बाद में इकट्ठा करेंगे एंड में, जब सब कुछ मैक्स हो जाएगा। बस मैक्स क्या, सबसे पहले तो मेरा काम है आर्मी कैंप जो है ना सारे मैक्स कर देंगे अभी सबसे पहले, ताकि अपनी आर्मी बहुत ज़्यादा रहे। सबसे पहले तो यही काम करेंगे, डिफेंस अपन लास्ट में करेंगे, डिफेंस सारे टाइप के डिफेंस और सारी वॉल्स। ओ आर्चर टावर फूट गई 2 बॉम्ब से। अबे यार क्या हो रहा है बे। क्या ठीक ठाक लूट मिल गई है, जो चाहिए थी भाई मिल चुकी है। अरे अबे सब कुछ मिक्स हो गया। इसमें कितने घंटे लग रहे, तो मैं सोच रहा हूँ भाई काम करते हैं, सबसे पहले अपन आर्मी ट्रेन कर लेते हैं। 5-6 रखूँ क्या इस बार, हाँ यार इन्हें 10 रखूँगा मैं, इन्हें 5-6 रखता हूँ, बाकी के आर्चर्स। अबे यार बहुत कम आ रही आर्चर। ठीक है यार आर्चर्स 5, लेकिन सीसी में किसी के कुछ निकल गया तो वो तो अभी बाद में ही देखेंगे अपन, ठीक है। एक काम करता हूँ मैं, ये गोल्ड को ठिकाने लगाना है भाई, कैसे लगाऊँ। स्टोरेज अपग्रेड मार लेता हूँ, ये वाली 15 मिनट लग रहा है, नहीं यार इसको ही लगा देता हूँ मैं, 1 घंटा लगेगा। सोच रहा हूँ लगाने का, आर्मी कैंप लगा रहा हूँ यार मैं, भाड़ में जाओ सब। ये 1 2 3 बूम। सो ओके गाइज यार, आज की वीडियो तो भाई यहीं पे एंड करनी पड़ेगी, क्योंकि अपन बिल्डर है नहीं अपने पास, आर्मी ट्रेन हुई नहीं अपनी। और भाई अपना ये सालेन कुछ दे नहीं रहे, एक तो एक ही दी थी भाई, ये क्या है यार। 4 बंदे ऑनलाइन है, देखो ये लिखता है यहाँ ग्रीन कलर में। तो मैं सोच रहा हूँ आज की वीडियो तो यहीं पे एंड करूँगा मैं, अगली वीडियो तक एक अच्छा सा क्लेम